हुसैन, मुझे ये बता कि पाकिस्तान का झंडा सबसे पहले कहाँ लगाया गया था? पाकिस्तान का झंडा सबसे पहले डंडे पे लगाया गया था। नालायक इंसान, तुझे किसी चीज के बारे में पता भी है? हाँ, खाने पीने की चीजों के बारे में सब पता है मुझे। ऐसी बात है तो कोई से भी, फिर तू मुझे 15 फ्रूट्स के नाम बता। माल्टा, सेब, आम शाबाश, 3 हो गए, 12 रह गए और 1 दर्जन केले। कर ले मजाक बेटा, मुसीबत जब आएगी ना तभी तेरी आंखें खुलेंगी। इंसान क्या के मुसीबत के वक्त नहीं खुलती, जब वो सोकर उठता है तब खुलती हैं। ये इस तरह के ख्याल क्या तुझे बाथरूम की सीट पे बैठने के बाद आते हैं? यार आप मेरे तो बाथरूम की कुंडी ही नहीं है, वहाँ बैठ के तो सिर्फ मुझे दरवाजा खोलने के ख्यालात आते हैं। इतनी जबान चलती है तेरी, तू क्या खाता है? मैं चावल भी खा लेता हूँ, बर्गर भी खा लेता हूँ, आइसक्रीम भी खा लेता हूँ। और जूतियाँ? नहीं आप ही, मुझे सख्त गजब मना है।